सेंटर आउटलेट और पीछे रखें गर्दन सीधे रखें। इधर है सर, ये जगह है, ये सांस अंदर लें लंबा, बाहर निकालें, फिर सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर सांस अंदर लें, बाहर निकालें। साइड करवट के ऊपर चेक करें। ठीक हो गया 100%। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। वो इंशाल्लाह अभी जाके आइसिंग करें, थोड़ी सी बर्फ रखें, इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा। ठीक है।